अभी जो आप लोग साउंड सुने उसका नाम है पॉपअप साउंड, और अभी जो आप लोग साउंड सुने उसका नाम है माउस क्लिक साउंड। जो आप माउस में क्लिक करते हैं, जब आवाज़ करता है, कट कट कर आवाज़ करता है माउस में, तो वही साउंड अभी जो आप लोग सुने अब आता है। ये जो दोनों साउंड है, एक पॉपअप साउंड और एक माउस क्लिक साउंड, इसको डाउनलोड कैसे करें और अपने वीडियो पर कैसे लगा, तो आप लोग की ये वाला जो साउंड है आप लोग लगाइएगा अपने वीडियो पर, यूट्यूब वीडियो पर या किसी भी वीडियो पर लगाइएगा और एडिट कीजिएगा, तो आपका जो वीडियो बहुत अच्छा तरीके से बन जाता है और हम लोग को भी देखने में बहुत ही अच्छा लगता है वीडियो। और इससे हम लोग का यूट्यूब में बहुत सारा व्यूज़ भी और सब्सक्राइबर भी इंक्रीज होता है। तो मेरा नाम है अबू तलहा, आप देख रहे हैं टेक्निकल थंबनेल। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आप लोगों को ले जाते हैं अपने मोबाइल के होम स्क्रीन पर। सो गाइस हम लोग आ गए अपने मोबाइल को होम स्क्रीन पर, और आप लोग को जो मैं दो साउंड सुनाया था पॉपअप साउंड, एक माउस क्लिक साउंड और एक पॉपअप साउंड, तो आप लोग को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आप लोग को यूट्यूब ओपन करना है। यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आप लोग को सर्च करना है। सर्च करना है यहाँ पे POP और लिख देना साउंड, पॉप साउंड। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारा आ गया, तो मैं आप लोग को सुना देता हूँ। तो आप लोग कॉपीराइट वाला नहीं कीजिएगा। देख सकते हैं यहाँ पे है एक साउंड, देख सकते हैं, ये इसका नाम है पॉपअप साउंड। तो इसको डाउनलोड करने के लिए आपको एक विडमेट या स्नैपट्यूब डाउनलोड करना पड़ेगा अपना मोबाइल में। तो आपको शेयर वाले पर क्लिक करना है। शेयर वाले क्लिक करने के बाद आप लोग को स्नैपट्यूब होगा तो उसमें, या विडमेट होगा तो उसमें, तो मेरा स्नैपट्यूब है, तो स्नैपट्यूब में क्लिक करेंगे। थोड़ा वेट कीजिए। तो स्नैपट्यूब में क्लिक करने के बाद आप लोग का कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो देख सकते हैं ऐसा इंटरफेस आने के बाद सबसे ऊपर में देख सकते हैं डाउनलोड वीडियो ऑस। तो आप लोग का देख सकते हैं नीचे भी है म्यूज़िक और नीचे है वीडियो। तो आप लोग को कर देना म्यूज़िक में। तो म्यूज़िक में आप कोई सा भी MP में, MP4 में भी कर सकते हैं, MP3 में भी कर सकते हैं। तो आप लोग कोई पाँचों में किसी में क्लिक कीजिएगा तो आपका जो साउंड है डाउनलोड होने लगेगा। तो आप ऐसे करके आप पॉपअप साउंड डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे लिखना है आप लोग को दूसरा साउंड, माउस क्लिक साउंड। तो यहाँ पे देखते हैं माउस क्लिक साउंड इफेक्ट आप लोग को लिखना है। तो यहाँ पे देख आप लोग को सुनाते हैं पहले, देख सकते हैं ये है माउस क्लिक साउंड। तो आप लोग को वही करना है, शेयर वाले पे क्लिक करना है, स्नैपट्यूब में चले जाना है। स्नैपट्यूब ओपन होने दीजिए, सेम प्रोसेस है। स्नैपट्यूब में जाने के बाद आप लोग को फिर तो यहाँ पर ये दूसरा वीडियो ओपन हो गया था। तो अभी आप लोग को मैं दिखा रहा हूँ कैसे डाउनलोड करते हैं। यहाँ से शेयर वाले पर चले जाते हैं, यहाँ पे स्नैपट्यूब को ओपन करते हैं। थोड़ा टाइम लगता है, देख सकते हैं स्नैपट्यूब ओपन हो गया। उसके बाद यहाँ पे डाउनलोड वीडियो फिर से वहाँ पे लिखा आ रहा है। उसके बाद यहाँ पे म्यूजिक और वीडियो, तो आप पाँचों में से किसी एक में क्लिक कीजिएगा तो आपका जो साउंड है, माउस क्लिक साउंड इफेक्ट, आपका डाउनलोड हो जाएगा और अपने वीडियो में लगा सकते हैं। तो गाइस ऐसे करके आप अपने वीडियो को और भी एक्टिव बना सकते हैं और अपने यूट्यूब वीडियो पर लगा के इस साउंड को, दोनों साउंड को, और बहुत सारे मतलब सब्सक्राइबर और व्यूज इंक्रीज कर सकते हैं। ऐसे में आपका वॉच टाइम और सब्सक्राइबर भी बढ़ेगा, तो आपका चैनल भी मोनेटाइज होगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। मेरे चैनल में नहीं आया तो लाइक कर दे, कमेंट कर दे, और मेरे इंस्टाग्राम में अभी तक जाकर फॉलो नहीं किए तो जाकर फॉलो करें। तो चलिए अगले वीडियो के लिए जय हिंद, जय भारत।